देखिए, मदन राठौर या मदन दिलावर हो, दोनों की मानसिकता साफ है। आदिवासियों के साथ में भेदभाव करना, आदिवासियों को मजाक उड़ाना, आदिवासियों के साथ में नफरत भरी बात करना। या तो मदन राठौर हो, उनकी मानसिकता बोल रही है, या बीजेपी की मानसिकता बोल रही है कि हम आदिवासी से नफरत करते हैं। और जिस प्रकार से डीएनए की जांच की बात जब मदन दिलावर जी करते हैं तो पहले ही स्पष्ट हुआ था। और जिस प्रकार से आदिवासियों का डीएनए की तस्करी करके बस बाहर लेके जाने की बात करते हैं, और इस प्रकार से यह विश्व आदिवासी दिवस को पूरे विश्व के सामने भारत के आदिवासियों को वैश्विक पहचान बने, ये नहीं चाहते हैं। इसलिए ये लोग इस तरह भेदचाल की बात करते हैं। यूएनओ द्वारा घोषित विश्व आदिवासी दिवस है, आप सभी जानते हैं। विश्व महिला दिवस, विश्व तंबाकू दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व योग दिवस, सभी के सभी यूएनओ द्वारा घोषित है, जिसको भारत के अंदर मनाया जाता है उत्सव के साथ में। विश्व पर्यावरण दिवस भी मनाया जाता है। और योग दिवस के दिन में मदन राठौर कौन सी भेड़चाल चलते हुए पानी के अंदर तैरते हुए नजर आए थे? इनको साफ दिखना चाहिए कि भेड़चाल कौन कर रहा है। दूसरी बात, माननीय पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा जी राजे ने आदिवासी दिवस के दिन बधाइयां दी थी। और दूसरी ओर उन्हीं के कद्दावर नेता किरोड़ी लाल जी मीणा जब यहाँ पर मीणा हाईकोर्ट के अंदर बड़ा कार्यक्रम आयोजित करते हैं, क्या वो भेड़चाल का हिस्सा है? ये मदन राठौर जी को जवाब देना चाहिए। क्या लगता है कहीं ज्ञान की भी कमी हो सकती है, क्योंकि उनको डेटा ही नहीं पता? देखो, मैं जहां तक मानता हूं, मदन राठौर जी को हमारे क्षेत्र में कोई नहीं जानता। उनको विवादित बयान देके अपने आप को सुर्खियों बटोरने का काम करना है, और बाकी उनका कोई काम नहीं है। न तो इनकी पार्टी में कोई काम रहा, न कोई और खास काम है। खाली बना रिया है पुतला बना के, और कोई विशेष नहीं।